नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको टीवीएस रेडियन ये जो बाइक है 110 सीसी, इसका मैं आपको रिव्यू बताने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं फ्रेंड कि ये मेरी बाइक जो है, ये देखिए 14,343 किलोमीटर चल पड़ी है। ये टीवीएस रेडियन है और ये जो बाइक है आपको पता ही है, ये साउंड के लिए जानी जाती है। देखिए मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये देखिए बुलेट की साउंड, बुलेट देखिए साउंड बहुत प्यारी है। और जो इसकी मेन बात है, इसकी जो माइलेज है वो भी बड़ी ज़बरदस्त है। मैंने जो खुद मैं यहाँ से 10-15 चक्कर में बैजनाथ, पालमपुर, धर्मशाला के लगा चुका हूँ इसी बाइक पे। और मुझे लॉन्ग रूट में ये इंक्लूडिंग न्यूट्रल ये 80 के राउंड दे रही है माइलेज, 80 के राउंड। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त बाइक मुझे लगी टीवीएस रेडियन। और इसकी लुक्स देख सकते हैं आप, बिल्कुल बुलेट वाली लुक्स है इस बाइक की बिल्कुल। तो अभी मेरी फ्री सर्विसेज हो चुकी है इसकी, 5 फ्री सर्विसेज। तो मैं आज इसका आपको राइड करके दिखाता हूँ थोड़ी सी। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त है। और इसमें ज़बरदस्त है। और इसका ब्रेकिंग ये जो हमारी टीवीएस रेडियन है, ये इसका आपने साउंड भी सुनी, तो ये मुझे बहुत ही ज़बरदस्त बाइक लगी है मीडियोकर रेंज के लिए। और प्लस इसका ये 110 सीसी है, 4 गियर है इसमें, और गियर आगे की तरफ शिफ्ट करते हैं, चारों गियर पीछे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। और तो ये 80 और 90 की रेंज में बहुत ज़बरदस्त बाइक है टीवीएस रेडियन। तो फ्रेंड्स, मैं आज ये रिव्यू आपके लिए लाया था टीवीएस रेडियन का। आपको कैसा लगा आप अपने ज़रूर इसमें कमेंट करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जय हिमाचल। और एक बार फिर स्टार्ट करके दिखा देते हैं आपको। इस बुलेट, इसकी जो साउंड है वो ज़बरदस्त है। आज का ये रिव्यू टीवीएस रेडियन का। तो कैसा लगा आपको? बहुत बहुत धन्यवाद आपका अंत तक इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत। ये बाइक का जो टायर है वो है 18 नंबर। तो जब मैं इसको न्यूट्रल पे चलाता हूँ तो काफ़ी सारे लोग मेरे से पीछे रह जाते हैं इस बाइक में, क्योंकि इसका टायर बड़ा है। तो ये मतलब पेन में भी न्यूट्रल जब पड़ती है, आप देख सकते हैं ये सीधा ही है यहाँ पर। और इस तरह से फ्रेंड्स, अब मैंने आपको न्यूट्रल भी बता दिया इसका कि इस बाइक के कितने फ़ायदे हैं। तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से हमारा ये वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।